अरे आवाज कर रहा मग अम्मा अम्मा itu ya ya malu दे वल्लम और वाटी में वल्लम था ये होता हाँ वल्लम था माँ जल्दी दे अंडा तीन पड़ा इल वल्लम दे देख अच्छा आवाज दे रहा था कब से ये तो क्या करे इसको क्या करे बोलता तो किधर बच्चों पेरू क्या मालूम देना क्या पाया क्या खाते तत्ते अंडा പോയത് क्या कलम ಇಲ್ಲ नहीं खा रही था पल्लम भी नहीं पड़ता आदि खाएगा
इधर ही था कब से, बैठ के आवाज दे रहा बहुत। नानो कम तो उन्हीं लोगों ने। हाँ वाह, क्या करे।